गुड मॉर्निंग दोस्तों, एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको बताऊँ। ये है सन और कहाँ गया, ये आपको दिख रहा है कि नहीं अच्छे से। ये है मून, तो दोनों भी एक साथ में। इंटरेस्टिंग है कि नहीं। मैं यहाँ पे आया हूँ सनराइज़ पॉइंट पे। अभी जस्ट सनराइज़ हुआ है, उसका टाइम लैप्स आपने देख लिया। और ये विल्सन पॉइंट है। मेरा फ्रेंड सनी वहाँ पर है, वो भी वीडियो बना रहा है अपने चैनल के लिए। सिटी सेंटर से विल्सन पॉइंट ज़्यादा दूर नहीं है, कुछ लाइक 3.5 किलोमीटर। बीच में रास्ते पे काम चल रहा है, तो आप अगर आओगे तो थोड़ा संभाल के। बाय द वे ये प्लेस बहुत ही अच्छा है सुबह सुबह सनराइज़ देखने के लिए। और भी 2-3 पॉइंट है पर आप जाके देख सकते हो अपने हिसाब से। और विल्सन पॉइंट पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, लाइक आप देख रहे हो यहाँ पर। मैं अभी चल के मेरे फ्रेंड सनी के पास आ चुका हूँ। हेलो सनी। हे गाइस, व्हाट्स अप। कैसा रहा यहाँ पे? लकीली सनराइज मिल गया अपने को, लेट हो गया था थोड़ा, गाड़ी पूछ करने गए इसमें। क्योंकि हम लोग ने लास्ट टाइम पे जहाँ पे पार्किंग किया था वहाँ पर 2 आगे कार लग गई थी बाइक के। अभी हम लोग होटल रूम से निकल रहे हैं और जा रहे हैं टूवर्ड्स ओल्ड महाबलेश्वर। बीच में कहीं अगर चाय मिल जाए तो बेटर रहेगा। मंदिर में अभी हमने दर्शन कर लिए। और दूसरा पॉइंट है यहाँ से कृष्णा देवी टेम्पल। तो लाइक लिखा तो था कि वर्ल्ड क्या है, यूनाइटेड समथिंग, तो वो साइट है। अब जाके देखते हैं, यहाँ से 2 मिनट दूर है बोल रहे हैं। लेट्स सी। मंदिर एकदम एग्जैक्टली सामने है और ऐसे स्ट्रेट आगे जाना है। जैसे बोला ओनली सिर्फ 2 मिनट्स है वहाँ से। और मैं आपको दिखाता हूँ, ये है कृष्णा देवी टेम्पल। और यहाँ पर आपको दिख रहा है फार्मिंग है। मंदिर देख के मज़ा आ गया, लाइक बहुत ओल्ड मंदिर है। और आप सामने से व्यू देख सकते हो। और लाइक वो बोलते हैं कि वहाँ पे पानी अंदर जो भी है वो नेचुरल आता है। ये मंदिर है, आप अगर आप आओगे तो यहाँ पे ज़रूर आना। महाबलेश्वर मंदिर और ओल्ड महाबलेश्वर देख के अभी हो गया। अभी यहाँ से हम लोग जा रहे हैं एल्फिंस्टन पॉइंट और उसी के साथ में मंकी पॉइंट और भी कुछ पॉइंट्स हैं। सो लेट्स सी। इतने सारे पॉइंट्स है कि गूगल मैप भी सब पॉइंट्स के नाम ले लिए। आर्थर पॉइंट, एलिफेंटस्टाइन पॉइंट, सावित्री पॉइंट, मैप भी वही बता रहा है। एक्चुअली ये जो सारे पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं, लाइक बहुत सारे नाम है, विल्सन पॉइंट, लॉर्डविक पॉइंट, और हम लोग जा रहे हैं आर्थर पॉइंट। और ये सब चीज़ें ऐसी है कि लाइक जब ब्रिटिश राज चल रहा था इंडिया में, तो बहुत सारे ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए थे महाबलेश्वर। और वो लोग अपने हिसाब से वहाँ पर जाके बैठते थे, समथिंग ऐसा कुछ तो है, जिसके वजह से ये सारे पॉइंट्स के नाम बन चुके हैं। आर्थर पॉइंट, विल्सन पॉइंट और ब्ला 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 ब्ला।
अपन इधर किधर थे? बाजार? नहीं, हम लोग वहाँ पे नहीं है। अभी नहीं, क्षेत्र मतलब अपना वो हाँ, रूम। रूम वहीं पे है बाजार में। अभी हम लोग यहाँ पे हैं और ये है मजूरी समथिंग जो भी है। एलिफेंट पॉइंट, देख मंकी पॉइंट ऊपर। हाँ मंकी पॉइंट ऊपर है। लेट्स सी, अभी पहले जा रहे हैं आर्थर पॉइंट ना। चलो देखते हैं। फिर इसके बाद कौन सा है? एलिफेंट। एलिफेंट नहीं, नेक्स्ट स्टॉप लॉर्डविक पॉइंट। लॉर्ड। उधर जाने वाले हैं। वाओ मैन, इट्स रियली ब्यूटीफुल। और सच में ये पॉइंट बहुत ऊपर है। लाइक अगर आप देख पा रहे हो कि नहीं, बहुत ऊपर से सबसे ऊंचा है। और कुछ तो लिखा था वहाँ पर कि सामने एग्जैक्टली प्रतापगढ़ दिखता है। आई डोंट नो, अभी तो इतना फॉगी है कि वहाँ पे कुछ भी नहीं दिखेगा। तो ये है मंजूरी पॉइंट। हमारे हिसाब से सेम ही दिखेगा शायद से व्यू, बट स्टिल डिपेंड्स ऑन यू। अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो। फूड एंड अदर थिंग्स आर टू मच कॉस्टली ओवर हियर, सो 3 मंकी हिल। 3 मंकी हिल, कोई मंकी तो दिख नहीं रहा यार। ये पॉइंट है सावित्री पॉइंट। लेट्स सी, जाके आते हैं।